खांसी और कफ में बच्चे को ये 5 चीजें गलती से भी मत खिला देना। नंबर 1, चावल। चावल की तासीर ठंडी होती है, इससे कफ और खांसी बढ़ सकती है। नंबर 2, नारियल पानी। यह ठंडा होता है, इसके सेवन से कफ की समस्या बढ़ सकती है। नंबर 3, डेयरी प्रोडक्ट्स। दूध, पनीर और आइसक्रीम जैसे डेयरी प्रोडक्ट्स से बचना चाहिए। नंबर 4, खट्टे फल, संतरा, नींबू और अंगूर जैसे फलों से बचना चाहिए। नंबर 5, आलू और शक्कर। ये वसा और कोलेस्ट्रॉल से भरपूर होते हैं, जो कफ और खांसी को बढ़ावा देते हैं।